गाइस ये है अपना मैकेनिकल कीबोर्ड। ये कंपनी कौन सी है? कॉस्मिक बाइट। दिखाता हूँ। ये कॉस्मिक बाइट का फायरफ्लाई CBG के 37 मैकेनिकल कीबोर्ड है। स्वैपेबल कीज, रेड स्विच वाला है और पर की RGB वगैरह है। और सॉफ्टवेयर वगैरह मैं आपको बता दूंगा। इसका सॉफ्टवेयर था, इसका लिखा हुआ था इस पर फायरफ्लाई वगैरह था, मैं डाउनलोड कर लिया था। और आप जब डाउनलोड करोगे ना, आपको ध्यान रखना है कि इसका जो सॉफ्टवेयर है उसमें एक दिक्कत ये है कि मतलब उसमें जिप मिलती है, और जिप में है ना पूरे सॉफ्टवेयर मिल जाते हैं। सारे जितने भी कीबोर्ड है ना कॉस्मिक बाइट के, उनका सबका मिलता है कीबोर्ड माउस का। तो आपको ना जिप को अलग एक्सट्रैक्ट करना है। फिर जो मैकेनिकल कीबोर्ड है उसका मॉडल है, उस वाली को अलग रखना है आपको, सी वाली फोल्डर में रख देना। तो अच्छा रहेगा, आप इंस्टॉल कर लेना। मतलब उसमें निकाल के आप इंस्टॉल कर लेना, बेटर रहेगा। नहीं तो मेरे को प्रॉब्लम आई थी, इसलिए बता रहा हूँ। और ये सब कुछ दिखता है इसके। आप ऐसे देखो, अभी मैंने लाइट ऑन कर रखी, बंद करूँगा थोड़ी देर में। कि काफ़ी अच्छी है, मतलब ऐसे क्लिक करोगे ना काफ़ी अच्छा आता है। और इसके डब्बे में क्या मिलता है मैं आपको बताता हूँ। ये डब्बा है, इसके अंदर आपको एक ये मिलता है मैनुअल वाला, और ये स्विचेस मिलते हैं। मैंने खोल के देखा था, पाउच में आता है, हटा दिया। और ये था, दो स्विचेस मिलते हैं और ये मिलता है रेड वाले। और ऐसा कुछ है ये यूज़र मैनुअल वगैरह, और एक पन्नी में आता है इसमें। और ऐसा कुछ दिखता है ये। अब इसके आपको मोड दिखाता हूँ, देखो इसमें पास से दिखाता हूँ आपको। ऐसे कुछ दिखते हैं, इस पर क्लियर लिखा हुआ है बिल्कुल एकदम। अब मैं एक लाइट बंद करता हूँ। हाँ आप देखो, अपन FN और अपन ये दबाएंगे ना, ये वाला इन INS क्या है जो भी है, इससे मोड चेंज होते हैं। देखो ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। मुझे पर्सनली शायद कौन सा पसंद था याद नहीं आ रहा। हाँ आई थिंक मेरे को ये वाला पसंद था। और FN उसके बगल में HM दबाएंगे ना, HM वाला जो है ये, इस पर निशान बना हुआ है। तो HM दबाते ही होगा देखो। एक तो ये मोड है, फिर वापस दबाएंगे ना अपन, तो ये अलग वाला है। ऐसे इफेक्ट देता है, जैसे वहाँ पे से होता है ना पानी में अपन कोई पत्थर गिराते हैं तो फिर वो इफेक्ट आता है ना, उस टाइप का इफेक्ट देता है जैसे। ये देखो। और अपन FN फिर वापस दबाएंगे HM। ये पर की, उस पर की पे हो गया, जिस की पे क्लिक करोगे की वाली ऐसे जाएगी ऐसे। लेकिन मेरे को ये पसंद नहीं है, मेरे को ये नहीं, मेरे को पसंद है मेरे को ये वाला पसंद है। और ब्राइटनेस कम करनी है, ये जो है ना अपना एरो की, इसमें ब्राइटनेस होती है। तो FN और डाउन करोगे, इतनी कम सही है ऐसे तो, और कम हो गई बिल्कुल। ये तो आपकी इच्छा है, आपको रखना है तो मैं रखता हूँ ज़्यादातर। मैं क्या करता हूँ, फुल कर लेता हूँ, फुल करके 1 2 3 4 इतना काफ़ी है। क्योंकि मेरा मेन काम ही है ना कि मेरे को दिखनी चाहिए, बस की दिखनी चाहिए, मेरे को ज़्यादा रोशनी नहीं करनी। इसकी भी अच्छी है, देखो आपने आसूस वाले की, ये G16 है, i7 13HX वाला RTX 4050। तो ये भी काफ़ी अच्छा है, मैंने इसको कूलिंग पैड में लगा रखा है, उसमें भी 6 पंखे कूलिंग पैड में। तो ऐसा दिखता है। इसकी ब्राइटनेस में भी क्या होता है देखो, FN करके ये कम हो गई, जब से हो गई ज़्यादा, जब से हाई करता हूँ ये सबसे हाई है। ये डाउन कर दिया मैंने, मेरा नॉर्मली इतना ही रखता हूँ, ज़्यादा नहीं रखता। और अपन को कलर चेंज करना है, और आप फिर F4 दबाते हैं ना, ये देखो स्टैटिक, ये दूसरा ब्रीदिंग हो गया, स्कोबिंग, साइकिल। और ये मेरे को यही पसंद है रेनबो वाला। और ये इसमें यहाँ पे भी लाइट है पूरे में, तो उससे लाइटें मस्त चलती है। लाइट उतर का एक ये हो ही गया, ऐसे दिख ही रहा है। इसके पीछे भी लाइट हो गई। और अपना एक कंट्रोल लगा रखा है, इसके अंदर थोड़ी सी अंदर लाइट है इनबिल्ट, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा हो। और मैं इसमें अपने कलर चेंज कर सकता हूँ इसके, जैसे वाइट पे क्लिक करूँगा तो हो गया वाइट। मतलब ये वाइट बनाने की कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश की गई है, क्योंकि ये जो लाइट है RGB लाइट है। दिखाता हूँ मैं आपको, ये RGB लाइट है। एक सेकंड में इसको ऑफ़ करता हूँ। ये RGB लाइट है, मैंने कैसे सेटअप करा बताता हूँ आपको मैं। इसमें जो अपना माउंटिंग वाला आता है ना, तो मैंने इसमें L वाले आते हैं, पत्ती L पत्ती आती है ना, वो ली, उसको लगाई, उसमें डबल टिप लगा के, पतला वाला डबल टिप लगा के घुमा दिया। और फिर डाटा केबल यहाँ से जाते हुए मैंने इसमें लगा दी कूलिंग पैड में। तो ऐसा कुछ लग रहा है। और ये काफ़ी अच्छा सैमसंग का मोनीटर है। सैमसंग, इसका नाम मेरे को याद नहीं है अभी। ये 6-7 हज़ार का मोनीटर है, ज़्यादा महंगा नहीं है, 75 हर्ट्ज़ का। सॉरी। हाँ, तो अपन इसको ऑन करते हैं। इसका स्विच कौन सा था? ये था ऑन का, ये हो गया ऑन। अब आपको कलर दिखाता हूँ, ये रेड हो गया, ये जैसे जो भी है अलग अलग कलर है इसमें, मैं ध्यान नहीं देता।
तो मेरे को सबसे ज़्यादा पसंद है फेड वाला। इसमें क्या होता है, बैकग्राउंड में आराम से स्लो से कलर चेंज करता है स्लोली, और इसमें अपन ब्राइटनेस भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। दिखाता हूँ मैं आपको, ये है ना, इसमें आपको ब्राइटनेस का ऑप्शन मिल जाएगा। ये रहा, ये ब्राइटनेस कम करने का होगा, ज़्यादा करने का होगा। देखता हूँ, बढ़ाने का ही था। देखते हैं, अच्छा बढ़ रहा है इससे। और अच्छा मोड फेड पे कम नहीं होता, देखो सबसे कम हो गई है, सबसे कम है। मैं एक बार लाइट बंद करता हूँ। अब बढ़ाने के लिए मैं इसके बगल वाला जो बटन था, ये वाला यूज़ करता हूँ। ये ऐसा हो गया। अब मैं इसको वाइट कर देता हूँ। वाइट ही है ना ये? हाँ वाइट ही है। तो ऐसा कुछ दिखता है। तो कीबोर्ड भी अच्छा है, और मैं अपना माउस यूज़ कर रहा है एंटी स्पोर्ट का है, 500 600 700 का होगा। और इस वाले में ना अपने को मिलती है शायद 12,000 DPI। इसमें स्विच, ये वाला DPI स्विच है, ये देखो कलर चेंज हुआ और चेंज हुआ। ये ज़्यादा हाई कर रखी है मैंने, देखो ये 200 DPI कर रखी है मैंने, ये 400 हो गई होगी, और ये 800 1200 हो गई होगी। आपको DPI का आइडिया लग जाएगा। जैसे ना अभी मैंने कम कर रखी, दिखाता हूँ मैं। अभी मैंने DPI कर रखी 1200 के आसपास। अब मैं बटन दबाया मैंने, अभी हाई हो गई, और इस बटन दबाया और हाई हो गई, और हाई हो गई सबसे ज़्यादा। और अब मैं बटन दबाया ना, ये देखो मूव नहीं कर रहा। 200 DPI ये 400 हो गई, और ये 800 के आसपास हो गई होगी। तो आपको अपने काम के हिसाब से डिपेंड करता है। मान लो आप मल्टी डिवाइस लगा रखे हैं आपने, 1 2 3 मॉनिटर लगा रखे हैं। मेरे डिवाइस में तो है ना, मेरे वाले लैपटॉप में क्या होता है, 3 पोर्ट है। एक तो HDMI पोर्ट है, एक टाइप सी वाला है, एक दूसरा टाइप सी वाला है। मतलब 2 टाइप सी पोर्ट है और एक ही है। जो टाइप सी है थंडरबोल्ट 4 वाले हैं, जिसमें PD चलता है। इसमें PD सपोर्ट करता है इस वाले में, और इसमें भी है मतलब। तो इसमें 2 डिस्प्ले तो ये हो गए टाइप सी के थ्रू, और एक हो गया HDMI के थ्रू। तो ऐसे डिस्प्ले हो गए। उसके अलावा भी एक ऐप आता है, उस ऐप पे वायरलेस डिस्प्ले कनेक्ट कर सकते हो। तो मैं अपने टैबलेट को वायरलेस डिस्प्ले बना सकता हूँ, वो भी कर सकते हैं। तो ऐसे अपने डिस्प्ले वगैरह में कोई दिक्कत नहीं आती, इस लैपटॉप वगैरह में ऐसा हो सकता है। सही लग रहा है और फील आता है यार। आप मैकेनिकल कीबोर्ड लेके देखो, मज़ा आता है। मेरे को सबसे सस्ता लगा, ये मेरे को पड़ा था 2500 का।